फेफड़ा कमजोर है, एस्थमा, ब्रोंकाइटिस, लंग फाइब्रोसिस, बहुत तरह की बीमारी। हम करते क्या है, हम करते हैं कि चाहे जेनेटिकली आपका फेफड़ा कमजोर हो, चाहे जेनेटिक आपको अस्थमा हो, चाहे बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन के कारण से आपका फेफड़ा वीक हुआ हो, चाहे पोल्यूशन के कारण से आपका फेफड़ा वीक हो, चाहे स्ट्रेस के कारण से, हाँ जो है गम लगने से भी, गम इससे भी दम की बीमारी हो जाती है। मैंने देखा है लोगों को बहुत गहरा झटका लगा, परिवार में कोई जवान मौत हो गई, वो गम नहीं सह पाई तो दम की बीमारी होगी, दमा की बीमारी, आर्थराइटिस की बीमारी, लीवर, किडनी, पूरी बॉडी के ऊपर ये प्रॉब्लम आती है, ऐसी ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। तो हम कैसे अस्थमा को ठीक करते हैं? हम अस्थमा के लिए करते क्या है, देखिए हम अस्थमा के लिए ये जो आप देख रहे थे बाईं तरफ, ये स्वासारी क्वाथ पिलाते हैं, पंचकोल क्वाथ पिलाते हैं, उसको हम स्वासारी लिक्विड देते हैं, या हम च्यवनप्राश खिलाते हैं, या दूध में शिलाजीत पिलाते हैं, दूध में हल्दी देते हैं। क्या करते हैं हम? संजीवनी वटी देते हैं, लक्ष्मी विलास रस देते हैं, बहुत ज़्यादा गला खराब हो जाता है तो कंठामृत देते हैं चूसने के लिए, या खदरादी वटी, लवंगादी वटी देते हैं। फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है तो स्वासारी, त्रिकुटासी, तुपलादी, बहेड़ा, गोदंती, स्वर्ण वसंत, मालती, ये सब देते हैं। क्या करते क्या हम फेफड़े को मजबूत करते हैं। आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम अच्छा होगा तो ब्रोंकाइटिस, एलर्जिक राइनाइटिस और जितने भी प्रकार की फेफड़े की समस्याएं, कफ की कितने प्रकार, 80 प्रकार के वात रोग, 40 प्रकार के फिर ये कफ रोग, फिर 20 प्रकार के पित्त रोग, वात, कफ, पित्त, सब रोग आपके दूर। हाँ, क्यों? हमने जिन कारणों से फेफड़े का रोग हो रहा था, श्वास, दमा, कफ, एलर्जी, ये सब हो रहा था, उसका निवारण कर दिया। ये कारण कार्य संबंध है, ये पूरा दर्शन है पूरा इसमें। फिर क्योंकि कारण नहीं होगा तो कार्य कैसे होगा? वो आम आदमी ऐसे बोलते हैं ना, लोक भाषा में बोला था, तो चोर को क्या, चोर की मां को मारो, तो चोर पैदा ही नहीं होगा ना। तो हम जिन कारणों से रोग होता उनका निवारण करते हैं। तो मैं आपको बोल रहा था ऐसे फेफड़े का रोग हम ठीक करते हैं।